हेलो दोस्तों, अगर आप हमारे वीडियो मिस नहीं करना चाहते तो सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को और सामने वाले बेल आइकन में भी क्लिक कर दीजिए। हेलो दोस्तों, तो वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि आशीष चंचलानी वाइन्स और वीडियो के वाइन्स की जो साउंड इफेक्ट्स है वो आप और भी ज़्यादा आसान तरीके से कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैंने इस वीडियो का पार्ट 1 भी निकाला था, तो पार्ट 1 में भी है, वो भी बहुत आसान तरीका है। और पार्ट 2 जैसा कि मैंने कहा था पार्ट 2 भी निकलेगा, तो वो भी मैंने अपलोड कर दिया है, तो आप देख सकते हैं। तो पार्ट 1 और 2 दोनों ही बहुत आसान तरीका है, आप जो कोई भी एक चाहे तो उस आइडिया को यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको जाना है यूट्यूब पर। यूट्यूब पे जाने के बाद आपको सर्च करना है आशीष चंचलानी वाइन्स साउंड इफ़ेक्ट्स। तो सर्च करने के बाद सबसे पहले जो वीडियो है राउंड टू हेल वाला, तो उसमें आप इस वीडियो को ऑन करके देख सकते हैं। मेरा नेट, जैसे कि मैंने कोशिश करता हूँ आपको दिखाने की, मेरा नेट बहुत स्लो है। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स है। तो इस वीडियो का लिंक आपको कॉपी करना होगा। तो यहाँ पर 3 डॉट्स में क्लिक कीजिए और शेयर वाला ऑप्शन में क्लिक कीजिए और कॉपी लिंक कर दीजिए। और आपको इसके बाद क्रोम में जाना होगा। क्रोम में जाने के बाद आपको सर्च करना है, यहाँ पर जो देख सकते हैं आप, ऑनलाइन वीडियो कन्वर्टर। तो सर्च करने के बाद ऐसा कुछ इंटरफेस शो करेगा। तो सबसे पहले वाला ऑप्शन में आपको क्लिक करना है, कन्वर्ट अ वीडियो लिंक। यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया। तो अभी आ जाएगा। तो दोस्तों मेरा नेट थोड़ा स्लो है, पर यहाँ पर जो देख सकते हैं आ गया है। और यहाँ पर आपको जो लिंक है वो पेस्ट कर देना है। तो मैंने पेस्ट कर दिया और यहाँ पर स्टार्ट बटन में क्लिक कर देना है। देख सकते हैं आप, प्रोसेस हो रहा है। तो आपको यहाँ पर ऑप्शन आ गया है, 3.12 MB का है सिर्फ, और आपको यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। मेरे पास पहले से ही है, इसलिए मैं डाउनलोड नहीं कर रहा दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। और दोस्तों अगली वीडियो में मैं और भी इंटरेस्टिंग टिप्स आपको दूंगा, इसलिए आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, अलविदा।